ये दुनिया हजारों साल से कायम है। दौरे हाजिर का ये तरक्की याफ्ता इंसान रीखो कमर तक रसाई का दावेदार, मगर तारीख शायद है दौरे माजी का इंसान से त्यामा में कभी बतवाना। आखिर क्या थे वो राज, जानिए वकार दवाखाना। क्या हाल है आप, कैसे? हमारे पेशेंट हैं लिवर स्पेंडोसिस के, इनकी L4 L5 का कोलैप्स एनिमेशन थी और स्टेनोसिस भी था इनके बैकबोन में, और लेटरल रिसेस में भी नर्विंग थी और काफी कंप्रेशन था और सीवियर पेन था। आई थिंक जो है चल भी नहीं पा रहे थे और सहारा लेकर आए थे दो लोगों का, तो बाकी ठहरिए, वीडियो को लाइक करें, शेयर पर क्लिक करके व्हाट्सएप पर अपने हल्का अहबाब को सेंड करें। वीडियो से मुतालिक कोई भी सवाल कमेंट बॉक्स में तहरीर करें। मजीद ऐसी वीडियोस के लिए हमारा चैनल वकार दवाखाना सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करते हुए ऑल सेलेक्ट करें। क्या तो ये कैसा एक्सपीरियंस था आपका? अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह। मैं यहाँ पर जब आया था तो उस वक्त तो मेरी कंडीशन काफ़ी सही नहीं थी। एक दो जाने के सहारे से ही आया था मैं यहाँ पर, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं यहाँ पर आके डॉक्टर साहब से मुलाकात हुई तो उन्होंने मुझे जो ट्रीट किया, तो वो जो तकलीफ थी अल्हम्दुलिल्लाह वो तकलीफ काफ़ी बेहतर हो गई। और अल्हम्दुलिल्लाह पूरे एक कोर्स होता है, एक ट्रीटमेंट होता है, वो ट्रीटमेंट जब उन्होंने डॉक्टर साहब ने किया तो अल्लाह का शुक्र है कि उस ट्रीटमेंट के अंदर मुझे बड़ा इफाका हुआ, और अल्लाह का शुक्र है कि आज मैं चल फिर सकता हूँ, इवन बाइक भी चला रहा हूँ। वैसे जिस चीज़ देते होते पेशेंट तो वो बाइक चलाने में उनके लिए ट्रबल होती है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बाइक भी चला रहा हूँ। थोड़ी सी केयर करनी होती है, अगर सब ये सोचे कि अगर केयर करेंगे तो इंशाल्लाह केयर होगी तो आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी। और माशाल्लाह डॉक्टर साहब ने भी बहुत अच्छी ट्रीटमेंट की, और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बड़ा फर्क पड़ा इससे। चलिए अल्लाह पाक इस्तेकामत दे। ठीक है, ऑल द बेस्ट। थैंक यू।